अस्सलामुअलैकुम, नमस्कार, हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू फारूक एसएफए गाइस। आज हम आपको एक यूनिक जिंग बताने वाले हैं। ये जो है फौजान भाई का है। ये माशाल्लाह काफ़ी एक्टिव और काफ़ी शानदार है। तो गाइस, अगर आप पहली बार हमारा चैनल देख रहे हैं तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए, लाइक करना ना भूलिए और कमेंट्स करके बताइए कि आपको ये जिंग कैसा लगा। तो चलिए फ्रेंड्स, हम बात करते हैं फौजान भाई से और ये जिंग की सारी डिटेल लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। शरीफ भाई, वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि। खैरियत? माशाल्लाह शरीफ भाई, आपके जानवर देख के तबीयत खुश हो जाती है भाई, माशाल्लाह। तो ये जिंग जो है शरीफ भाई, ये इसकी डिटेल क्या है और इसकी सारी डिटेल हमें ये बता दीजिए आप थोड़ी थोड़ी करके। ये फिलहाल तो अभी 2 दांत लगाया है। अच्छा। इसकी माँ बैंटम में थी। अच्छा। और बाप जो था वो जिंग था। अच्छा। अच्छा, फिलहाल ये तो थोड़ा अभी ये कितने महीने का है शरीफ भैया? तकरीबन एक 14 महीने। 14 महीने का। कितने दांत कितने डाला है ये? अभी 2 दांत, फ्रेश 2 दांत पे है। अच्छा, तो ये अच्छा, इसका नाम कोहिनूर है। तो नाम हीरा, यानी कि बेंगलुरु का हीरा भी कह सकते हैं आप। तो माशाल्लाह फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं। देखने के बाद एक बार माशाल्लाह ज़रूर कह दीजिए। कोहिनूर के लिए स्पेशली कोहिनूर का फेस भी मैं आपको दिखाने की कोशिश करता हूँ सामने से। देख सकते हैं आप, इसके सिंग जो है ये पूरे राउंड हो गए ना? जी, ये राउंड ये क्वालिटी में है ना, इसके लिए राउंड आते हैं। और तो अच्छा, वो कान में भी क्वालिटी है उसके। अच्छा माशाल्लाह, ये कान खड़े कान है ना? तो इसके आइस येलो ही है? येलो आइस, नॉर्मल आइस है। और लॉन्ग हेयर है। इसकी कटिंग वगैरह भी पहले कुछ कराए हैं? हेयर मूव कटिंग कराए थे। अच्छा, आप तकरीबन 2 बार कराए थे, वेट गेन करने के लिए। अच्छा, वो हाँ, वो तो नॉर्मली ज़्यादातर हम यही सुनते हैं कि वेट गेन के लिए हेयर रिमूव करना ही पड़ता है करके। तो इसके हेयर रिमूव हो चुके हैं ऑलरेडी, 1 या 2 बार हो चुके हैं। 2 बार हो चुके हैं। अच्छा माशाल्लाह। और ये काफ़ी एग्रेसिव है ना? बहुत ज़्यादा बहुत गर्म है जी, माशाल्लाह। तो अभी नेक्स्ट क्या प्लान है आपका? और कुछ लाने वाले हैं बैंटम वगैरह? इसके साथ ही को भी ढूंढ रहा हूँ फिलहाल। अच्छा माशाल्लाह, चलिए। टेस्ट भी नहीं मिली। ओहो, इंशाल्लाह ज़रूर हम भी कोशिश करेंगे आपके लिए। तो शरीफ भाई, आप हमारे व्यूवर्स से कुछ कहना चाह रहे हैं आपके मेल के लिए? जी, अपने लड़के के लिए कोई खास जिंक में फीमेल है तो ज़रूर बताइएगा। अच्छा, मेरा नंबर आप बता दीजिए नंबर आप। 8660785330। इसके लिए एक अच्छी लड़की तलाश कर रहा हूँ इंशाल्लाह। अच्छा, इंशाल्लाह ज़रूर अपने पट्टे के लिए इंशाल्लाह ज़रूर। तो बहुत बहुत शुक्रिया शरीफ भाई, आप जो अपना कीमती टाइम निकाल के हमें बुलाएं। इंशाल्लाह ऐसे ही बहुत सारे वीडियो आपके भी हम ज़रूर करेंगे। ठीक है, अल्लाह हाफिज़, टेक केयर।